different machine tools used in R&D machine shop. Introduction, working, use of different machine tools used in R&D machine shop. So, introduction mein aap note karein. Workshop tool is basically a broad term covering a wide range of general purpose and special purpose tool used in various application. Next, we know that the function of tools is to facilitate that work which cannot be done by hands only. Next, there may be a number of tools for use in a number of different applications. Next, but here our purpose is to study some general workshop tools used in routine repair and maintenance of dairy equipment, maintenance of dairy equipment, pipes and fitting, etc. Pipe and fitting, etc. In a dairy plant, next, tools are essential in carrying out any dismantling, assembling and jobs of dairy equipments, assembling and maintenance job of dairy equipment. One cannot attend even a small repair job without the use of tools. Hence, a dairy operator maintenance staff must be well familiar with some general workshop tools, their number, their names, identification, types, use and care to be taken, etc. Again, next, objectives. Objectives mein aayega, the student should be able to, number one, the students should be able to, number one, identify different workshop tool by their proper name. Number one mein hoga, identify different workshop tools by their proper name. Number two, know the type and range of size available for different tools. KNOW, know the types and range of size available for different tools. Number three, know the type and range of size available for different tools. Anji. So, number three, two आपने सबने लिख लिया होगा, yes or no, hello, हाँ, तो next, three number, understand the specific use of each tool, number four, know the proper care to be taken while keeping and uses a tool, तो इस प्रकार से हमें टूलों के बारे में डिटेल में पता लगना चाहिए और उसकी किस प्रकार से रख रखाव वो सब हाँ चौथा है नो द प्रॉपर केयर
to be taken while keeping and using a tool. Okay? हाँ, अब इसमें जो है हम लिखेंगे द प्रिंसिपल ऑफ वर्किंग ऑफ जर्नल पर्पस वर्कशॉप टूल इज वेरी सिंपल. द प्रिंसिपल ऑफ वर्किंग ऑफ जर्नल पर्पस वर्कशॉप टूल इज वेरी सिंपल एंड ऑल्सो कॉमन इन सम सेंस. दीज कन्वर्ट द अवेलेबल मोशन एंड फोर्स of hand. These convert the available motion and force of hands of a tightening a screw or nut bolt, beating, cutting, filing, grinding, punching. तो इन टूलों का प्रयोग बताया जा रहा है कि किस किस प्रकार से हम कर रहे हैं. टाइटनिंग ए स्क्रू ऑफ नट एंड बोल्ट, बिटिंग, कटिंग, फाइलिंग, ग्राइंडिंग, पंचिंग एटसेट्रा. तो जर्नल वर्कशॉप टूल ऑफ ईच टाइप एंड साइज. नेक्स्ट क्या लिखेंगे, जर्नल वर्कशॉप टूल हेडिंग हो जाएगा ये. जर्नल वर्कशॉप टूल ऑफ ईच टाइप एंड साइज एज मेंशन. नंबर वन वॉइस. नंबर वन वॉइस. वॉइस जो है दो प्रकार की होती है जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं. तो ये है हैंड वॉइस, देख रहे हैं. इसके अंदर हमने टूल को ही पकड़ा है और इसके सहायता से हम स्पैनर की सहायता से ये यहाँ फ्लाई नट लगा होता है उसको कस देते हैं. तो उससे हम किसी भी जॉब को उसके ऊपर कुछ भी ऑपरेशन करना हो, या आपने देखा होगा जो ताले की चाबी बनाते हैं उनके पास भी इस प्रकार की रहती है या दूसरी वाइस भी रहती है. तो उसको हाथ में ही करके, क्योंकि इसका बेनिफिट ये है कहीं भी इसको आप चलते फिरते, ये वाइस है, चलते फिरते वाइस है, हम इसको हम हाथ में ही पकड़ के इसके ऊपर कुछ भी करना है, ग्राइंडिंग करना है, फाइलिंग करना है या कटिंग करना है, तो इसको खाली हाथ में पकड़ोगे तो कुछ भी नहीं कर पाओगे. इसको काइस इसको टाइट किया और इसके ऊपर आपने क्या किया, हेक्सा फ्रेम से इसको कटिंग कर लिया या कोई भी ऑपरेशन करना है. तो अगर वाइस की हम सबसे पहले बात करते हैं तो ये आपकी होगी हैंड वाइस. इसकी शेप देख लें आप, इस प्रकार से इसके दो जार रहते हैं, बीच में इसके नट बोल्ट होता है जिसको कि टाइट करेंगे तो ये जा जो है ये टाइट हो जाएंगे. और नीचे इसके एक स्प्रिंग दिया हुआ है, ये देखो आप अच्छे से, स्प्रिंग है और यहाँ पर इस प्रकार की रिविट है जो इसको खोलने और बंद करने में सहयोग करती है. तो दिस इज शेप ऑफ हैंड वाइस. तो ये तो हो गई हैंड वाइस. और बेंच वाइस तो आपने देखी होगी. अब हम हैंड वाइस के बाद हैंड हेक्सा, हैंड हेक्सा देंगे. ये भी लगभग मेरे हिसाब से सभी बच्चों ने इसका प्रयोग किया होगा. ये सभी के हो सकता है घरों में वर्क के लिए बहुत ही अच्छा है, टूल है. इसको बोलते हैं क्या, वो टूल है, हैंड करते हैं, ठीक है. और इसके अंदर जो ब्लेड है ये आप देख रहे हैं, ब्लेड का कुछ मैं बताना चाहूंगा. इसके टीथ होते हैं और टीथ को इसको फिट करने के लिए ब्लेड को कोई बताएगा, टीथ को आगे की ओर रखते हैं या पीछे की ओर रखते हैं, जिसने इसको यूज किया होगा वो बता पाएगा. आगे की ओर, पीछे की ओर, पीछे की ओर. ये किसने बताया, ये सुंदरम ने बताया है? और मैं गौरव से पूछना चाहूंगा, गौरव आप बताओ इसका जो टीथ हैं वो आगे की ओर रहते हैं पीछे की ओर रहते हैं? लगता है गौरव ने यूज नहीं किया कभी. यस और नो, गौरव की आवाज नहीं आ रही, क्या बात है,
कहाँ हो गौरव? हाँ गौरव जी सर उसका माइक नहीं चल रहा था तो उसे मैसेज कर रहा है कि वो दोबारा लीव करके ज्वाइन करे। हाँ कर लो ऐसे कर लो शाबाश। यस सर कर दिया उसे लीव करके ज्वाइन कर रहा है दोबारा। शाबाश बहुत अच्छे। और आप देखो इधर भी कमाल हो गया, फोटो आ गई ना इसमें भी, आ गई ना फोटो हमारी फोटो इसमें भी आ गई ना आपके साथ इसमें सर अपना पीसी में। चलो अब हम बात कर रहे हैं, गौरव आ गया तो इसका चलो कोई बात नहीं, हम बता रहे हैं आपको इसके टीथ आगे की ओर ही होते हैं, राइट टीथ होते हैं आगे की ओर ही, और इसके अंदर भी जो ब्लेड है ये भी दो प्रकार के होते हैं, एक हाई कार्बन स्टील और एक हाई स्पीड स्टील। जो हाई कार्बन स्टील है वो जो हमें माइल स्टील ये जो सॉफ्ट मटेरियल है उसको काटने के लिए प्रयोग करते हैं, और हाई स्पीड स्टील के जो हैं वो जो एसएस के पाइप हैं उनको कटिंग के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है तो ये इनका पर्पस सभी को पता लग गया। इसके बाद हम फाइल की बात करते हैं। ये वर्कशॉप के अंदर जो जो टूल प्रयोग हो रहे हैं उनको हम आपको दिखा रहे हैं। ये है फाइल, सभी ने हो सकता है देखा होगा, दिस इज फाइल। ये है फाइल, तो इसका आपको सभी टूलों का डायग्राम बनाना है जिन जिन की मैं आपको ये दिखा रहा हूं डिस्प्ले के द्वारा। तो ये फाइल है, और ये एक फाइल नहीं होती, वर्कशॉप के अंदर अनेक डिजाइन की फाइल प्रयोग की जाती है। इसमें सबसे पहले तो हम बताएंगे इसकी वैरायटी है क्या, कि ये फाइन फाइल है। ये क्या है? फाइन। और ये है आपकी रफ फाइल। फाइन फाइल रफ फाइल। फाइन और रफ में अंतर क्या है? इनके जो टीथ हैं, टीथ जो है वो मैक्सिमम होते हैं और जो रफ हैं उसके कम होते हैं। मान लो ये एक इंच के अंदर लगभग 40 हैं, तो ये एक इंच में 20 होंगे। इनका जो कटिंग टीथ हैं वो कम होंगे। जैसे हमने बात की थी ना टेनन सा, और उसमें दूसरी कौन सी साव थी, ये बताएंगे। हाँ तो ऐसे ही बेटे इसमें अब टेनेंसा और जैसे रिप्सा का काम था वो फिनिश करने के लिए होती थी, ऐसे ही ये भी जिस मटेरियल को हमने अगर फिनिश करना है तो कौन सी फाइल यूज करेंगे? फाइन फाइल। वेरी गुड। और जहां से मटेरियल हमें मैक्सिमम उतारना है उसके लिए रफ फाइल प्रयोग करेंगे, राइट। अच्छा ये तो हो गई फ्लैट फाइल। इसके बाद एक और डिजाइन में फाइल आई है, इसकी शेप होती है हाफ राउंड, जैसे सी होती है सी रेडियस। तो इसका प्रयोग जो करेंगे हम कोई भी जो राउंड शेप है, ये देखो राउंड शेप है, इसके अंदर वर्क करने के लिए हम इसका प्रयोग करेंगे। राउंड का मतलब राउंड शेप के अंदर इंटरनल जब आपको मटेरियल रिमूव करना है तो वहां पर रेडियस फाइल का प्रयोग करेंगे। तो ऐसे ही बहुत सारी फाइलें हैं काम के अनुसार, ट्रायंगुलर फाइल है, उसके बाद स्केयर फाइल है, तो वो सब इसकी अलग अलग जो है वो वैरायटी हैं। तो फाइल का भी आपको चैप्टर क्लियर हो गया। इसके बाद फाइल के बाद हम वर्कशॉप में हैमर यूज करते हैं। This is, ये देखो ये भी आपने सबने घर में प्रयोग किया होगा और रखते भी हैं, तो वर्कशॉप में भी ये अलग अलग शेप के अंदर बॉल टाइप हो गया, और ये नाइलोन हैमर है, ठीक है ना। तो इसी तरह ये देखो ये नाइलोन का या टेफलोन का हैमर होता है। इसको कहाँ यूज किया जाता है? जहां पर उस मेटल के ऊपर कोई निशान ना पड़े, जो सॉफ्ट मटेरियल हो जैसे अल्मोनियम की कोई शीट है
या और कोई सॉफ्ट मटेरियल है उसको हमने अगर सीधा करना है या उसको कर्व देना है तो वहां कौन सा प्रयोग करेंगे बोलो। हाँ, और इसके अलावा एक वुडन का भी आता है, उसके अंदर वुडन का पीस लगा रहता है, तो आपने देखा होगा जो ट्रंक वगैरह बनाने वाले हैं, जो अटैची वगैरह बनाते हैं जीआई शीट का, वो उसका उसका प्रयोग करते हैं, देखा होगा आपने। हाँ, तो ये हैमर के अंदर आ गया। इसके बाद हम ये देखो नेक्स्ट बताएंगे क्या है, दिस इज चीजर। तो आयरन की जहां कटिंग करनी होती है वहां इसका प्रयोग करते हैं वर्कशॉप के अंदर, लोहा काटने के लिए या कोई शीट काटनी हो छोटा पार्ट हो तो उसको हम, और ये भी हाई कार्बन स्टील की इसका मेटल रहता है, ठीक है। और इसकी आप शेप भी देख रहे हो, लगभग ये 10-8-9 इंच का इसका साइज है, चौड़ाई इसकी लगभग 1 इंच के करीब है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये पर्पज आपको पता लग गया, चीजल है ये। इसके बाद हम ये बताओ क्या है, क्या नहीं, स्निपर कटर, कटर। हाँ भाई बताओ भाई, ये लेग्स दिखाई दे रही है, क्या चीज है ये, हैं? रिया क्या बताया, समझ नहीं आया, कोई और बताओ क्या है ये। चलो इतना टाइम हम लगाएंगे तो फिर काफी लेट हो जाएगा। ये है बैरिंग पुलर, दिस इज बैरिंग पुलर। अब बैरिंग पुलर नाम से ही आप जान गए होंगे कि ये किस पर्पज के लिए यूज करते हैं। कोई भी अगर शाफ्ट के ऊपर हम कोई मोटर है, कोई और हमारा इक्विपमेंट है जिसके अंदर की बैरिंग फिट है, और वो बैरिंग अगर हम उसको हैमरिंग करेंगे या और कोई तरीका बनाएंगे तो उससे बैरिंग खराब हो सकता है, तो उस जगह हम इसको प्रयोग करते हैं। तो ये जो सेंटर वाली अपना बोल्ट है, ये बैरिंग की इसकी बैरिंग के, बैरिंग जिस शाफ्ट के ऊपर फिक्स है उसको हम टच कर देते हैं यहाँ पे, और धीरे धीरे इसको हम जैसे ही आप टाइट करेंगे तो वो उस शाफ्ट के ऊपर प्रेस करेगा, और ये तीनों लेग जो हैं वो बैरिंग की चारों दिशाओं में फंस जाएंगे, और जैसे ही प्रेस करेंगे धीरे धीरे वो बैरिंग उस शाफ्ट को छोड़ देगा, और इजिली हम उस बैरिंग को शाफ्ट से अलग कर देंगे, समझ गए, क्लियर। हाँ, तो इसको क्या बोलेंगे, पुल्ली पुलर भी कह सकते हैं, बैरिंग पुलर भी कह सकते हैं। अब पुल्ली पुलर क्यों कहेंगे, यदि बैरिंग की बजाय आपको पुल्ली निकालनी है, पुल्ली क्या होती है पहले ये बताओ गौरव, पुल्ली और बैरिंग में क्या अंतर है, व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन पुल्ली एंड बैरिंग, किसको पता है पूरी क्लास में, पुली राउंड शेप की होती है, बैरिंग भी राउंड शेप का होता है, हैं? चलो अच्छा एक चीज बताओ, पुली भी अपना शाफ्ट के ऊपर फिक्स होती है और बैरिंग भी फिक्स होता है, राइट, ये तो पता होगा। अब ये बताओ कि पुल्ली कैसे फिक्स होती है और बैरिंग कैसे फिक्स होता है शाफ्ट के ऊपर, इतना बताओ मैं समझ जाऊंगा कि यू आर वाकई में जो है आप टेक्निकली आपका माइंड है। हाँ, तो बॉल बेरिंग को डायरेक्ट करते हैं, कैसे डायरेक्ट कर देते हैं, उसका जो साइज है मान लो शाफ्ट का साइज है 25 mm और बैरिंग का इनर साइज क्या होगा उसके ऊपर फिट करने के लिए, हैं? 25 में आ जाएगी, मतलब थोड़ा सा, हैं?
उसको प्रेस करके उसमें फिक्स करेंगे या प्लस माइनस 0.01 या 2 mm का उसको क्या देंगे, उसको हल्का सा टाइट रखेंगे, हल्का सा, ठीक है ना। और तो ये उसका प्रोसेस रहेगा। और अब उसकी पुल्ली की बात करते हैं, तो पुल्ली को उसके ऊपर फिक्स करने के लिए क्या करते हैं हम, विद द हेल्प ऑफ की, विद द हेल्प ऑफ की एंड नट बोल्ट, ऐसा है ना। क्लियर पॉइंट? यस सर। आगे बढ़ते हैं, ये आपको हमने पुल्ली पुलर से आगे ये बता देते हैं। वर्कशॉप के अंदर ये क्या है, ऑयल डालते हैं, ऑयल डालते हैं इससे, तो इसका जो टेक्निकल नाम है ऑयल केन, ठीक है ना। तो जहां जहां भी कोई पार्ट टाइट है या कहीं पे कोई चीज खुल नहीं रही या जहां हमने वर्क करना है वो जाम हो चुकी है, तो वहां पहले ऑयलिंग करते हैं ताकि उसकी जो चलने की क्षमता है वो ठीक हो जाए। आप लोगों को पता होगा जब आपके पास साइकिल थी तो उसको भी ऑयलिंग वगैरह करते थे ताकि वो इजीली चले, है ना। और हर मशीन का ऑयलिंग होता है, ऑयल चेंज भी होता है, जैसे आप सर्विस करवाते हैं मोटरसाइकिल की या कार की किसी की भी, तो ऑयल का बहुत ज्यादा रोल है वर्कशॉप से। नेक्स्ट, इसके बाद ये आप देखें, ये क्या है, वायर कटर, वायर कटर को या स्निपर, वायर कटर अलग होता है वैसे, ये स्निपर है, अर्थात इससे हम कोई भी शीट को वर्कशॉप में कटिंग करना हो तो उसकी सहायता से हम इसको कट करते हैं। ये भी हाई कार्बन स्टील से बनी होती है, ठीक है, राइट। हाई कार्बन स्टील, हाई स्पीड स्टील दोनों को यूज करते हैं ताकि और अच्छी उसके अंदर क्वालिटी आ जाए। इसके बाद ये पूरा सेट है, क्या बोलते हैं इसको, पता है ना, समझ गए होंगे, हाँ, स्क्रू ड्राइवर सबके घरों में है या नहीं है, सभी ने इसको यूज किया है कि नहीं, हाँ। तो इसके अंदर कई एक अटैचमेंट हैं डिफरेंट शेप में, जैसे कि अब ये है शेप, बताओगे ये किस लिए है, बताओ, हाँ, वेरी गुड वेरी गुड। इसके बाद एक ये है, ये भी स्क्रू टाइट करने के लिए, ये भी ये है अपना जो क्रॉस वाला स्क्रू है उसके लिए बोलो, क्रॉस वाला, हाँ, स्टार वाला, वेरी गुड। तो इस प्रकार से ये डिफरेंट शेप में है, और अगर बड़ा, अगर आपका स्क्रू है तो उसके लिए बड़े वाला स्क्रू ड्राइवर यूज करेंगे जिसकी चौड़ाई ज्यादा है, और जो छोटा है बिल्कुल उसके लिए हम स्मॉल साइज का अपना स्क्रू ड्राइवर यूज करेंगे। तो इस प्रकार से ये डिफरेंट इसके अंदर हमें फैसिलिटी दी हुई है कि आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। तो ये भी वर्कशॉप का टूल है। और इसके बाद हम प्लायर की बात करते हैं, ये तो सबने मैक्सिमम जरूर किया होगा यूज, राइट। तो इसका पर्पस तो पता ही है आपको, क्या करते हैं इससे बताओ, हाँ, इससे मल्टी पर्पस काम किया जा सकता है, कोई नट बोल्ट टाइट करना हो या कोई आपको इलेक्ट्रिक वायर कटिंग करनी हो या उसको जॉइंट करना हो, है ना, तो अनेक इससे काम किए जा सकते हैं। तो ये आपका हो गया प्लायर। फिर इसके बाद आता है डबल एंड स्पैनर, हाँ, डबल एंड स्पैनर, ये रहा, देखो ये तो पता ही होगा आपको, स्पैनर, डबल एंड का मतलब दोनों तरफ एंड पे इसके स्पैनर है, और इसका भी अलग अलग साइज का होता है, ये लगभग 10 नंबर से लेके जो है 40 नंबर तक की स्पैनर होती हैं, जो बिल्कुल छोटा बोल्ट है, मान लो आपका एक सूत का नट बोल्ट है तो उसको कसने के लिए आपको 10 नंबर की चाबी रहेगी, ऐसे ही बड़ा आपका अगर नट है जिसकी का डाया
इंच एक इंच का है या डेढ़ इंच का है, उसके लिए फिर 35, 38 और 40 नंबर का स्पैनर यूज करते हैं। तो ये भी हम अलग अलग साइज के हमें सेट मिलता है, 10 स्पैनर का ऐसे सेट मिलेगा आपको, राइट। ये कौन सी स्पैनर हो गई? डबल एंड स्पैनर, वेरी गुड। नोट करते जाओ जो जो टूल दिखा रहा हूँ, फिर इनकी डिटेल और दे देंगे आपको। इसके बाद नेक्स्ट जो है ये रिंग स्पैनर। बस बस, अब ये बताओ रिंग स्पैनर और ये जो डबल एंड स्पैनर है, इसमें क्या अंतर है, क्यों बनाया गया इसको? जब ये स्पैनर थी तो इस स्पैनर की बनाने की क्या जरूरत पड़ी, बताओगा कोई? और इसके अलावा और बताओ, थोड़ा जोर जोर से बोलो। रेक्टेंगुलर बोल्ट को यानी कि आराम से निकल सकता है रिंग स्पैनर। हाँ, तो अब हमें क्या करना है इसके लिए? सबसे बड़ा इसका बेनिफिट क्या है कि इसके अंदर अगर आप बोल्ट कसेंगे ओपन एंडेड में, इसमें स्लिप होने के चांस हैं। और जो इसमें क्या होगा, बोल्ट के पूरी चारों तरफ जो है, नट के चारों तरफ ये स्पैनर फिक्स हो जाएगा, तो इसमें से जो है हमारा बोल्ट है वो बिल्कुल भी हिलेगा नहीं, वो बिल्कुल भी स्लिप नहीं करेगा, समझ रहे हो? तो ये एज ए नट है, इसको आपको दिखा रहे हैं, तो ये इसके अंदर फिक्स हो जाएगा और इस प्रकार से आप इसको टाइट कर सकते हैं। और इसका भी स्टैंडर्ड वही है कि रेंज के अंदर 10 mm का 10 नंबर का है, और उसके बाद बड़े से बड़ा आपका 40 नंबर तक जो है हमें स्पैनर अवेलेबल रहते हैं, रिंग स्पैनर। ठीक है भाई, इसके बाद बॉक्स स्पैनर। ये है बॉक्स, ये बॉक्स टाइप में है, ये अभी जो आप देख रहे हैं ये आगे सॉकेट भी बोलते हैं, सॉकेट स्पैनर भी, बॉक्स स्पैनर भी। तो ये इसके साथ रैचेट स्क्रू ये लगा हुआ है, तो आपने देखा होगा जब आप पेंचर वगैरह हो जाता है तो क्या होता है, जो मैकेनिक है क्या करता है, इसी स्पैनर से उसको नट को खोलता है, याद है? इसका बेनिफिट क्या है कि आपको बार बार चाबी को वो नहीं करना पड़ता, ये ऑटोमेटिकली अंदर लॉक हो जाता है रैचेट, और उसको बार बार टाइट कर देता है या, और इसके ऊपर एक की दी हुई है, लेफ्ट राइट जिधर भी आपको करना है उसकी डायरेक्शन को चेंज किया जा सकता है। अब मान लो टाइट करना है, टाइट करने के लिए राइट हैंड दबाएंगे या लेफ्ट हैंड, बता पाओगे? किसी बोल्ट को हमने टाइट करना है तो हमें रैचेट को राइट हैंड चला है, वेरी गुड वेरी गुड। और उसको अगर खोलना है तो हैं, तो लेफ्ट हैंड में जाएंगे, राइट, तब हम लेफ्ट हैंड में जाएंगे। ये क्या, हाँ, तो ये हमारा रैचेट हो गया और साथ में बॉक्स स्पैनर हो गया। तो ये भी उसी तरह से अलग अलग साइज का अवेलेबल होते हैं, जैसे अभी हमने 10 नंबर की बात की, ऐसे ही जैसा हमारा बोल्ट है वैसे ही हम इसका प्रयोग करते हैं। और इसका बेनिफिट क्या है कि इजीली हम किसी भी नट बोल्ट को आप आसानी से खोल सकते हैं या टाइट कर सकते हैं, ये रैचेट आ गया। इसके बाद बात करते हैं पाइप रंच। ये है वर्कशॉप का टूल, इसका आपने प्रयोग देखा होगा, जो घर के अंदर पानी की आपकी पाइप है वो सब विद द हेल्प ऑफ पाइप रंच, इसकी सहायता से जो है हम उसको टाइट करते हैं या खोलते हैं। तो इसका भी बहुत अहम वर्कशॉप के अंदर रोल रहता है, और इसका भी साइज अलग अलग होते हैं, ये 6 इंच, 12 इंच, 18 इंच, 24 इंच, 36 इंच, इस प्रकार से एज पर रिक्वायरमेंट
हम इसका प्रयोग करते हैं। देख रहे हैं सबको क्लियर? यस सर। हाँ तो ये आपका हो गया फाइव ब्रंच। इसके बाद ये देखो ये क्या है, बताएं जरा इसका नाम। हैं सुमन क्या क्या बताया इसका नाम? अच्छा आप ये सभी देख रहे हैं कि बार बार ये जो बीच में आ रहा है सारा अली खान का बीच में आता है, आपको भी पता लग रहा है? नहीं पता लग रहा। अच्छा ये दो तीन बार आ चुका। चलो अब हम इसको कहते हैं जो हमारी टेक्निकली भाषा है ये है स्क्रू रेंच, एडजस्टेबल रेंच। दो नाम से इसको पुकार सकते हो, स्क्रू रेंच या एडजस्टेबल रेंच। और इसका प्रयोग करने का तरीका यही है कि ये जो इसके बीच में स्क्रू लगा हुआ है उसको आप लेफ्ट राइट जो है जैसे ही आप ऑपरेट करते हैं तो उसी उसके अनुसार ये खुलता है अथवा बंद होता है। तो अगर मान लो आपका छोटा बोल्ट है तो आप उस हिसाब से करेंगे, अगर और बड़ा है तो उसके अनुसार इसको खोलेंगे। तो एज पर योर रिक्वायरमेंट। तो ये घर में मतलब मल्टीपर्पज इसको टूल भी कह सकते हैं कि जो भी आपके घर में टूल वो है अपना पार्ट है तो उसके लिए आपको पांच चार स्पैनर खरीदने की आवश्यकता नहीं है। एक ही ये एडजस्टेबल अगर रंच ले लेते हैं तो इससे आप सभी नट बोल्ट को डिफरेंट साइज को ओपन कर सकते हैं या टाइट कर सकते हैं। तो इसका भी साइज जो है अलग अलग रहते हैं, ये भी 6 इंच साइज रहता है 12 इंच और इसके बाद 18 इंच। बस इसका लगभग यही साइज में ये अवेलेबल रहते हैं। तो इसके सेंटर में जो है यहाँ स्क्रू है, बीच में एक इसको पिन दी गई है और इसके एक जा इसका फिक्स रहता है और एक मूवेबल रहता है। मूवेबल जा को जो है ये स्क्रू जो है वो जैसे हम ऑपरेट करते हैं वो आगे पीछे करता है। तो इस सिस्टम से ये काम करता है। फॉलो क्लियर? तो ये था आपका एडजस्टेबल रेंच, रेचेड रेंच हो गया एलन की। फिर आ जाते हैं बीच बीच में। तो ये हमारा ये देखो सारा खान। हाँ भाई ये देखिए क्या ये बोलो भाई। अरे कोई तो बोलो क्या ये सर, एलन, एलन की है। वेरी गुड वेरी गुड। किसने बताया ये, अजय ने? वाह वाह अजय कुमार, यूज किया तुमने एलन की को? हाँ, देखा था थोड़ा याद था। हाँ तो एलन की कब जो बोल्ट होता है वो किस शेप में होता है? हेक्सागन टाइप का होता है। हाँ उसके ऊपर जो है जैसे ही एल की साइज है उसके अनुसार ही उसके ऊपर एक जैसे डीप उसके अंदर डिजाइन बना होता है। तो ये जो एल की है उसके अंदर कोई पड़ा है बोल्ट एल एन की वाला, कोई बोल्ट दे दो उसको बता दें यार। उसमें है मेरी अलमारी में से लेके आ, अलमारी में ना वो जो टूल्स वगैरह पड़े हैं उसमें कोई ना कोई जरूर बोल्ट पड़ा होगा, ताकि जिसको आज तक पता ही नहीं है उस बच्चे को पता लग जाए भाई इस बोल्ट को टाइट करना है अथवा खोलना है तो क्या किया जाएगा। वर्कशॉप की अगर आज आपकी क्लास है तो आपको हर टूल के बारे में पता होना चाहिए, हर बोल्ट का पता होना चाहिए। अरे बेटे यहाँ पे होगा अगर वहां नहीं है तो इस डब्बी में देखो जिसमें, नहीं नहीं और भी तो एक ऐसी पड़ी है यहाँ बॉक्स सब इसके भी मुझे दिखाओ इसमें। ये तो है ये पड़ा है। ये देखिए आपके लिए स्पेशल जो है ये अरेंज हो गया और इसको हम अभी ऑपरेट करेंगे। ये देखो
और कुदरती जो है वो पूरे सेट में से जो हमने स्पैनर उठाया वो एकदम इसमें फिट बैठ गया। तो ये आपका जैसे जैसे काम करने का एक्सपीरियंस होता है तो आपकी निगाहें जो है उसी चाबी को उठाएंगी जो आपको जरूरत है। तो ये देखो ये एल की, और इसके ऊपर भी नंबर लगा होता है, इसके ऊपर नंबर है। और ऐसे ही जब आप मार्केट में इस एल की बोल्ट को लेने जाओगे तो वहां भी आप उसको बताएंगे कि 5 नंबर का मुझे एल की बोल्ट दो, तो वो एल की उसी नंबर की बोल्ट को ऑपरेट करेगी। ये इस प्रकार से टाइट कर देती है। और ऐसे ही इन टूल्स के द्वारा और इन पार्ट्स को हम यूज करके एक बड़ी मशीन तैयार कर सकते हैं। इन टूलों का मतलब इतना ज्यादा इम्पोर्टेंस रूल है, अपना स्पोर्ट है। अगर ये टूल ना हो तो हम हैंडीकैप्ड हैं। टूल भी नाम क्या है बोलो, हम कुछ भी नहीं कर सकते, राइट। तो ये था एल की सेट। तो ये पूरा का पूरा सेट है। तो जैसे भी आपकी रिक्वायरमेंट हो उसके अनुसार हमें फिर ये टूल यूज करना होता है।